ଭିତରେ ଆଜି ସଠିକ୍ ସମୟରେ ଆଜ୍ଞାମାଳ ବିଜେ କରିଥିଲା ରଥକଳାକୁ ଆପଣ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି। ତ ଆଜି ଯେଉଁ ତିନି ରଥକୁ ସିଂହଦ୍ୱାର ପାଖକୁ ପଛୁଆ ଟଣା ହୋଇକରି ନିଆଯିବ ଏବଂ ସେଥିପାଇଁ ମଧ୍ୟ ସମସ୍ତ ପ୍ରସ୍ତୁତି ସରିଛି ଏବଂ କିଛି ସମୟ କିଛି ମୁହୂର୍ତ୍ତ ପରେ ରଥ ଟଣା କାର୍ଯ୍ୟ ମଧ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରାଯିବ। ଆମେ ସିଧାସଳଖ ଜିଲ୍ଲାପାଳଙ୍କ ସହିତ କଥା ହେବା। ସାର୍, କିଭଳି ଦେଖୁଛନ୍ତି ଆଜି ନୀତି ବେଶ ଶୃଙ୍ଖଳିତ ରହିଛି? ଏ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବହୁତ ଭଲ ଚାଲିଛି ଆମର ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର କୃପାରେ ଆଉ ସବୁ ସେବାୟତମାନଙ୍କର ସହଯୋଗରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ରଥ ଲାଗିବା ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆରମ୍ଭ ହେବ। ସବୁ ଭୋଇମାନେ ରେଡ଼ି ଅଛନ୍ତି, ଘଣ୍ଟୁଆମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସୁଛନ୍ତି। ଆସିଲା ପରେ ଟିକେ ଗୌଡ଼ି କମିଲା ପରେ ଆମେ ଇମିଜିଏଟଲି ସେଟାକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେବୁ। ଆମର ଦର୍ଶନ ବି ବର୍ତ୍ତମାନ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁଛି, ଯେହେତୁ ସକାଳ ଧୂପ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇଗଲା ତାପରେ ଦର୍ଶନ ଆମର ମାଇଲମ୍ ବେସ୍ ଏଇସବୁରେ ବି କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହିବ। ତାପରେ ମଧ୍ୟାହ୍ନ ଧୂପ ସନ୍ଧ୍ୟା ଧୂପ ଏସବୁ ରହୁଛି। ସାର୍, ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଯେ ରଥ ଉପରେ ଯେଉଁ ଘଣ୍ଟୁଆ ସେବକମାନେ ରହିଥାନ୍ତି ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ନିରୂପଣ ହେଇଥାଏ, ତ ଏଥର କେମିତି? ବିଲକୁଲ, ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଆଗରୁ ହେଇଥିଲା ସେହି ଅନୁସାରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବି ନିରୂପଣ ହେଇଛି। ସାର୍, କେତେ ଶୃଙ୍ଖଳିତ ରହୁଛି ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି? ପୋଲିସ ମୁତୟନ କୁହନ୍ତୁ, ଭକ୍ତଙ୍କର ଦର୍ଶନ କୁହନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କୁ ନିଜେ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଭଲ ଶୃଙ୍ଖଳିତ ଲୋକମାନେ ଦର୍ଶନ ବି କରିପାରୁଛନ୍ତି ଅର୍ ଏପଟେ ଆମର ରଥ ଲାଗିବା ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ବି ରହୁଛି। ଆଜି ଆଜ୍ଞା ମୋର 30 ବର୍ଷ ଭିତରେ ରାଜନୀତି ଗାନ୍ଧୀ ବହୁତ ତତ୍ପର ଅଛି, ବହୁତ ଶୀଘ୍ର ମଧ୍ୟ ହୋଇଛି, କାରଣ ମୋ ଜାଣିବାରେ 9 ଭିତରେ ଆଜ୍ଞା ମେଳା କେବେ ଆସେନି, ଏପଟେ ପ୍ରଥମ ବୋଧେ 11 ଭିତରେ ଆସେ, କିନ୍ତୁ ଏପଟେ ପ୍ରଥମ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ବୋଧେ ନୀତି ଗାନ୍ଧୀ ବହୁତ ଶୀଘ୍ର ହୋଇଛି। ଆଜ୍ଞା, ଯେଉଁ 2 ବର୍ଷ କରୋନା ଗଲା ଆମକୁ ଖାଲି ଖାଲି ଲାଗେ, ଅବଶ୍ୟ ଆମର ସେବାୟତ ଖାଲି ଖାଲି ଲାଗେ, ଏପଟେ ବହୁତ ଆନନ୍ଦ ଲାଗୁଛି, ଭକ୍ତମାନଙ୍କ ଗଣରେ ମହାପ୍ରଭୁ ଯିବେ। ଆମେ 2 ମାସ ସମର ଆଜି ପ୍ରଭୁ ନିଜେ ବିଜେ କରିବେ, 2 ବର୍ଷ ପରେ ଆଜି ଭକ୍ତମାନେ ଏ ବର୍ଷ 2022ରେ ରଥଯାତ୍ରାରେ ସାମିଲ ହେବେ, ଏଇଟା ଆମର ମନରେ ଭାରି ଖୁସି। ଆଜ୍ଞାମାଳ ଏତେ ଶୀଘ୍ର ଆସିବା ମୋ ପିଲାଦିନୁ ମୁଁ ବୋଧେ ଦେଖିନି, ଏତେ ଶୀଘ୍ର ପ୍ରଭୁ ଆଜ୍ଞାମାଳ ବିଜେ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ବିଜେ କରିବା। 2 ବର୍ଷ ଧରି ବିନା ଭକ୍ତରେ ପ୍ରଭୁ ଯାତ୍ରା କରିଥିଲେ, ଚଳିତ ବର୍ଷ ଭକ୍ତଙ୍କ ଗହଣରେ ଯାତ୍ରା କରିବେ, ସେଥିପାଇଁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଭୁ ବହୁତ ତତ୍ପର ଅଛନ୍ତି, ନହେଲେ ଆଜ୍ଞାମାଳ ଏତେ ଶୀଘ୍ର ପଠାଇନଥାନ୍ତେ। ପାଗ ମଧ୍ୟ ଆଜି ପ୍ରଭୁ ଦେଖନ୍ତୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଦେଇଛନ୍ତି, କାଲି ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ଖରା ଥିଲା ଆଜି ପାଗ ସେଭଳି ନାହିଁ, ଯାହା ପ୍ରଭୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ସେୟା ହେଉଛି। ଆମେ ଗୋଆରେ ରହୁ, ଓଡ଼ିଶାରେ ରହୁନୁ, ଗୋଆରୁ ଆସେ ଓଡ଼ିଶା ଦର୍ଶନ ପାଇଁ, ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ନିଜ ଭିତରୁ ଫିଲ୍ କରିବାର ଅଛି, ଶ୍ରଦ୍ଧା ରହିଲେ ସେଟାକୁ ଭିତରୁ ଆପଣ ମାନେ ଫିଲ୍ କରିପାରିବେ। ଦୀର୍ଘ 2 ବର୍ଷ ପରେ ଯେଉଁ ରଥଯାତ୍ରା ଆମେ ଦେଖୁଛୁ, 2 ବର୍ଷର ବ୍ୟବଧାନ ପରେ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛି, ବହୁତ ଭକ୍ତର ଭିଡ଼ ଲାଗିଛି, ଆମେ ଆଶା କରୁଛୁ ଆହୁରି ଭକ୍ତଙ୍କର ଭିଡ଼ ହେବ। ତାପରେ ବି ପ୍ରଶାସନଙ୍କର ସବୁ ଯେଉଁ ତାଙ୍କର ସୁବିଧା ପ୍ରଣାଳୀ ଯୋଗୁଁ ଲୋକମାନେ ବହୁତ ଖୁସିରେ ଏନ୍ଜୟ କରୁଛନ୍ତି, ଉପଭୋଗ କରୁଛନ୍ତି। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁ। ସିଧାସଳଖ ଯିବା ବଡ଼ଦାଣ୍ଡ, ସେଠାରେ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ସଞ୍ଜୟ ମହାପାତ୍ର। ସଞ୍ଜୟ, ଆଉ ଦିନକ ପରେ ବିଶ୍ୱ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଘୋଷ ଯାତ୍ରା, ଏଥିପାଇଁ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଚଳଚଞ୍ଚଳ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ଦାଣ୍ଡ, ରଥଯାତ୍ରାକୁ ଶୃଙ୍ଖଳିତ କରିବାକୁ ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ ଟ୍ରାଫିକ୍ ଓ ପାର୍କିଂ ବ୍ୟବସ୍ଥା କିପରି ଦେଖୁଛନ୍ତି? ହଁ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି, ଏତେ ଆସନ୍ତାକାଲି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ବିଶ୍ୱ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଘୋଷଯାତ୍ରା, ଏବଂ ଏହି ଘୋଷଯାତ୍ରାକୁ ନେଇକରି ଆଜିଠାରୁ ପ୍ରସ୍ତୁତି ମଧ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରାଯାଇଛି। ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯାହା ବିଧି ପରମ୍ପରା ରହିଛି, ବିଧି ପରମ୍ପରା ଅନୁସାରେ ରଥ ଖୋଳାରେ ଅକ୍ଷୟ ତୃତୀୟା ଠାରୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ରଥ କାର୍ଯ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରାଯାଇଥିଲା, ଏବଂ ରଥ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଯିବା ପରେ ଆଜି ଯେଉଁଟାକି ଉଭା ଯାତ୍ରା ରହିଛି, ଏବଂ ଏହି ଉଭା ଯାତ୍ରା ଅବସରରେ 3 ରଥକୁ ପଛୁଆ ଟଣା ଯାଇକରି ସିଂହଦ୍ୱାରକୁ ଅଣାଯାଇଛି। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସିଂହଦ୍ୱାର ସାମ୍ନାରେ ବର୍ତ୍ତମାନ 3 ରଥ ଛିଡ଼ା ହୋଇଛନ୍ତି, ଦଣ୍ଡାୟମାନ କରିଛନ୍ତି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଭୋଇ ସେବକମାନେ ଆସନ୍ତାକାଲି ପାଇଁ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରୁଛନ୍ତି କିଭଳି ଭାବରେ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ରଥଯାତ୍ରା ସୁରୁଖୁରୁରେ ହୋଇପାରିବ। ଆପଣ ଚାରା ଆଉ କିଛି ସମୟ ପରେ ଚାରା ବନ୍ଧା କାର୍ଯ୍ୟ ମଧ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରାଯିବ। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ତ କିଭଳି ପ୍ରସ୍ତୁତି ଆରମ୍ଭ କରିଛନ୍ତି ମହାରଣା ଏବଂ ଭୋଇ ସେବକ, ଆପଣଙ୍କର ସମସ୍ତେ ଲାଗି ପଡ଼ିଛନ୍ତି ତ କିଭଳି ଭାବରେ ରଥଯାତ୍ରାକୁ ଅତି ଶୃଙ୍ଖଳିତ କରାଯାଇପାରିବ। ତେଣୁ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଇଏ ହେଉଛି ସିଧାସଳଖ ଦୃଶ୍ୟ ଆମେ ଦେଖାଉଛୁ। ଆଜ୍ଞା, ବର୍ତ୍ତମାନ କ'ଣ କାମ ଚାଲିଛି? ନା, ମୁଁ କିଛି କହିବି। ଆଚ୍ଛା, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସମସ୍ତେ ବର୍ତ୍ତମାନ କାମ ଲାଗିଛନ୍ତି, କାରଣ ଯାହା ଯେହେତୁ ଆସନ୍ତାକାଲି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ବିଶ୍ୱ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଘୋଷଯାତ୍ରା, ଘୋଷଯାତ୍ରାକୁ ନେଇକରି ଆଜି ସେବାୟତମାନଙ୍କର ମନ୍ଦିର ଭିତରେ ଅନେକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ନୀତିକାନ୍ତି ରହିଛି, ଯାହାକି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ବାହୁତ କଣ୍ଠ ନୀତି ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେବ। ତାପରେ
तो निश्चित भाव में आम कहीपर जे सेनापटा लगी नीति रही तेणु अनेक नीतिकांति भितर महाप्रभुंर घोषयात्रा प्रस्तुति करूँ आज तीन रथ सिंहद्वार सामने पहुँचवा पर बर्तमान तीन रथ को जांच करम सहित अच्छा एनसीपाल जे कि रथ विशेषज्ञ रही तो कौन कहे सर किभली देखुं जांच समय किसी त्रुटि जना पड़ा कि ना आम जो दिन अक्षय तृतीय पर रथ तैयारी आम कम्प्लीट वैषयिक टीम टेक्निकल टीम टाइम टू टाइम जांच कर जांच समय जहाँ जहाँ स्ट्रेंथनिंग मेजर सब कर दिखाई आज मैं रथकलू जो आसी रथ आमर कौन प्रोब्लेम है बर जो माइनर ओपनिंग से बर्तमान जो चिराचरित भाव आम लक्ष्य करूँ जोड़ी जाए सी सब सुंदर भाव जोड़ी जाए तेणु कौन टेक्निकल प्रोब्लेम नहीं आशा कर खूब सुंदर भाव कल रथ तीन टी गढ़ गुणीचा मंदिर ठीक टाइम लगे रथ निर्माण समय कि त्रुटि देखा जाता जब आम कही देवदल रथर क्षेत्र क्लारीफाई करदे रथ जेहतु आम प्रत वर्ष नुआ रथ करुचे सीधा गच कटाई कराई तेणु से काठ गुड़िक सीजनिंग पारे ना सीधा गच कटाई नन सीजन टिम्बर गुड़ा कर जाए नन सीजन टिम्बर जो खरा टाण खरा ये माड़ हुए से माइनर फाट कि माइनर क्राक आसे से चेराचेरी तो प्लस कंटा बाड़ा बेले किसी फाट आस जाए विभिन्न जगह तेणु से प्रत वर्ष लक्ष्य कर नुआ कौन नुहे आज हो आम इमिडियेट क्लांप पही प्लेट आंकरिंग करके पूरा स्ट्रेंथनिंग करूँ प्रत्येक ब्रेक रुईल जो छक गुड़िक फाड़ी जब डिरेक्शन चेंज हो सेटा स्पेशल लक्ष्य कराए तेणु आज गला बेले आम कौन सी प्रोब्लेम भी फेस करूँ खूब सुंदर जो जांच कले तो ना ना कौन सी जिनस ना एवं केवल फुल सजा और साज सजा कम बर्तमान नथे आरंभ हम कपड़ा कम आरंभ भाव में आपड़ शुणुले जी एनसीपाल रथ वैषयिक टीम रे मुख्य अच्छा तर कह कथा जे तीन रथ को जांच करा किंतु तीन रथ में कौन सी त्रुटि परिलक्षित होना कारण से सठिक भाव रथ खोलारे बेले रथ तीन रथ को जिते निर्माण कराला से समय वैषयिक टीम बारंबार अनुधान करूला और अनुधान समय केतोटी त्रुटि परिलक्षित होता जार गोटे नंदीघोष रथर पछ अखटी परिवर्तन करा किंतु वर्तमान जहाँ से जांच समय जहाँ देखाला प्रकृत में तीन रथ संपूर्ण भाव में ठीक अच्छा कौन सी जगार फाट कि कौन त्रुटि देखा जाए ना निश्चित भाव में आमपर आसंता कालीन रथ प्रस्तुत हो रही तीन रथ आसंता काली महाप्रभु जिते पहंडी आसवे आसिक रथारूढ़ हे निश्चित भाव आप जानते दुई वर्ष पर ये प्रथम थरपाई भक्तमय परिवेश रथयात्रा अनुषित होणु लक्ष लक्ष भक्त समागम हम लक्ष लक्ष भक्त मेल महाप्रभु श्रीगुंडीचा यात्रा करेंगे निहाती भाव में संजय तीन रथर दक्षिण मोड़ नीति संपन्न हो जाए वर्तमान एवं तीन रथ को सिंहदर सम्मुख को नि परिवेश किभली देखुंत आपण सेठारे हाँ निश्चित भाव आम कहीपर जे जेहेतु आज महाप्रभुंर जो दक्षिण मोड़ करागला तीन रथर दक्षिण मोड़ करागला जे तीन रथ सिगुंडीचा आड़ को मुह करी रथ खोलारे थिले गोटे पर गोटे रथ को पछुआ टणा हला एवं पछुआ टणा जा सिंहद्वार पाखक अणागला यही समय हजार हजार भक्त रथ टणारे सामिल होते रथ टाणी तेणु आपन को स्पष्ट भाव में देखा वर्तमान भी भक्त किभली भक्त मान महाप्रभु दर्शन चली रथ टणारे सामिल थे एवं महाप्रभु दर्शन पाई भक्त मैंने धाड़ी लंबाई धाड़ी में जाती प्रशासन पक्षर व्यापक प्रस्तुति ग्रहण करक्त मैने जो ताति रही माने गुळुगुळी रहुची ए गुळुगुळी रु रक्षा करिया पई दमकल बाहिनी पक्षर पानी सिंचन करा जाउची आपनकु सीधासळक आमे विजुअल देखाउचू किबळी भाबरे महाप्रभु रथ पई घोड़ा आसिकी पहुंची जाउचंती गोटे परे गोटे घोड़ा को मध्य ए रथ पाखु गणा जाउची वर्तमान बलभद्रंक तालध्वज रथ रथ पाखकु घोड़ा आसी पहुंचीची तेणु आसंता काली पई प्रस्तुति जोरदार करा जाइछि एवं समस्ते किभली भाव रे एही रथयात्रा को सफल करिवे सेवायत मल कहतु कि प्रशासनिक स्तर में कहतु समस्त समन्वय वर्तमान महाप्रभु कार्य करा जाउछि तेणु आम कहीपर
जे रथ खोळारे जेतेबेले रथ निर्माण करा जाउथला पार्श्व देवादेवी रंग दि जाऊला से समय घोड़ा गुड़ी अणा जाकि महाप्रभु कार्य लगवाई प्रस्तुत करा किंतु आज घोड़ा गुड़ी आणिकी रखा जाऊँ आसंता का जितेबाला महाप्रभु पहंडी सरपर जितेबाला विजय काली बाजिबो सेतेबाला रथ गड़िबो सेतिपाई ए घोड़ा को सब प्रस्तुत करा जाउची एवं किभली भाव में रथयात्रा को श्रृंखलित करा जाई परिबो भोई सेवक माने बेस कार्य नियोजित अच्छा आम कहींपर जे समस्त सहयोग जो आज रथयात्रा सफल होगा जाऊँगी कारण आप जानते कि भाव में सुरक्षा व्यवस्था को कड़ाकड़ी कर दृष्टि रखी पुलिस प्रशासन पक्षर रथयात्राई प्राय शहे शहे 80 प्लाटून फोर्स मुतयन हो प्राय 500 ऊर्ध पुलिस अधिकारी नियोजित हेबे एवं बहु होमगार्ड एवं विभिन्न अधिकारी माने नियोजित हेबे निश्चित भाव में कहीपर जे किभली भाव में रथयात्रा को श्रृंखलित करके पुलिस प्रशासन जिला प्रशासन एवं श्रीमंदिर प्रशासन पक्षर व्यापक व्यवस्था ग्रहण कर तेणु समस्ते लग पड़ रथयात्रा को किभली सुरखुर श्रृंखलित भाव करें कारण आप जानते दुई वर्ष है बिना भक्त रथयात्रा अनुष्ठित होता एवं भक्त मैंने महाप्रभु को रथ को स्पर्श कर सुजोग पाई नथिले रथ टाणी सुजोग पाई नथिले बड़ दांड को आसवापी सुजोग पाई नथिले किंतु आज से सुजोग सृष्टि आज जो महाप्रभु तीन रथर दक्षिण मोड़ करागला एवं दक्षिण मोड़ समय भक्त मैने सीधा सड़क आसिक रथ दौड़ी धरी रथ टाणीबार सुजोग पाई तेणु आप देखिपे कि भाव में रथ को चारिपटे कड़न सुरक्षा दि जा विभिन्न जगार मान भक्त समागम देखा मिलूँ ऋषि जो मैंने साधक समस्ते आसिक पहुँची गले किभली व्यवस्था ग्रहण कर देखिपड़ तो पुलिस प्रशासन एवं श्रीमंदिर प्रशासन पक्षर व्यापक प्रस्तुति ग्रहण कर जिलापाल एसपी ए घटनार समीक्षा करुँचन जगार जो जगार त्रुटि हवा कि समस्या देखा हमारे संभावना रही कि सर्ट आउट करा समीक्षा करेणु आम कहीपर जे भक्तमय परेशर रथयात्रा अनुष्ठित होणु निश्चित भाव में भक्त मैंने एथर महाप्रभु जो घोषयात्रा दर्शन करवा घोषयात्रा रथ दौड़ी रथ टाणी रथरे रथयात्रा सामिल हवा उपर विशेष भाव में समस्त मनरे गोटे आग्रह रही तेणु आसंता काली राति पाइले महाप्रभु घोषयात्रा एवं ये घोषयात्रा को निश्चित भाव में रक्षाधिक भक्त समागम हे तेणु से आज व्यापक व्यवस्था करा जाउछि नियति भावे संजय आम देखिपु कि रथ प्रस्तुत करथ बर्तमान प्रस्तुत भक्त गहली फाटी पड़ू बड़दाण्ड आम देखिपु भक्त भितरे केते उत्साह आप प्रतिक्रिया नहीं थे कि भक्त कौन रही प्रतिक्रिया हाँ निश्चित भाव में आम कहीपर जे भक्त मैंने आज जो रथ टणा सामिल होते तो निश्चित भाव में आम कहीपर भक्त मनरे बेस उत्साह रही कारण अनेक भक्त आखिर अश्रु झरी पड़ूला जे प्रकृतर एभली सुजोग आसने के भाव भी नथिले कारण भक्त भक्तमय परेश रथयात्रा हम कारण आपन जानते दुई वर्ष है मानने भक्त मैंने बड़दाण्ड को ओल्ल नथिले कि महाप्रभु दर्शन करें आम कथा आम सहित किसी भक्त अच्छा कौट आस आज्ञा केन्द्रापड़ा केन्द्रापड़ा आज रथ टाणी रथ तो टाणा है अपेक्षा करणा आम निश्चिंत टाणी दक्षिण मुड़ा रथ आसिक सिंहद्वार पहुँचला ना से मुखी से पचार विषय कह अच्छा माँ कौन कहे कि लगुच परेश जगन्नाथ दर्शन के लिए आए थे अच्छा क्या माहौल कैसा है अच्छा है अच्छा सर कहाँ से आए हैं हम तो बिहार के रहने वाले हैं अभी केंझर से आए हैं क्या माहौल देख रहे हैं बहुत सुंदर है हाँ बहुत सुंदर है पहली बार हम देख रहे हैं बहुत अच्छा है अच्छा मैडम क्या मैं भी बिहार से हूँ पर केंझर में रहती हूँ अभी केंझर से आई हूँ
बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। मैं पहले हाँ तीनों रथ बहुत अच्छा है, मैं पहली बार देख रही हूँ और शायद मैं पहली बार ही देख के रह जाऊँगी, इतनी अच्छी यहाँ की माहौल है। अच्छा महाप्रभु के दर्शन किए ना? नहीं हाँ दर्शन तो किए, बहुत बार मैं आती रहती हूँ यहाँ पे, रथ मैं पहली बार देख रही हूँ। ये पूरी से लोकल है, बहुत बढ़िया लगुच। ए वर्ष दि वर्ष पर ना भारी खुशी कथा, कल रथ टाणवा आसबू ना, आज टाणी परा कल टाणबू। बहुत बढ़िया शांत भी अच्छे, सब प्रिंसिपल काम हो। हाँ हाँ सब तो ये वर्ष बहुत पुलिस भी आसी सब कुछ ठीक हो। हाँ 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 सेटा तो लगुच, बाकी कल क्लियरली जना जीव व्यवस्था तो बहुत बढ़िया है, कौन से असुविधा ना। कथा आउ किसी भाई मैंने अच्छा आज्ञा आप रथ टाणिले आज ना? आज टाणा ही नहीं ना। अच्छा केमती परिवेश देखुं? परिवेश खूब भल लगुच। अच्छा दि वर्ष होगा आप दर्शन करना सुजोग पाई चाहिए भल कि महाप्रभु को दर्शन करवा, ठाकुर दर्शन कले? हाँ कर नयगढ़ आसमी देखु भल परेश तो अच्छे कोविड दी दिन वर्ष रथ बंद था। इच्छा अच्छे कल रथ टाणी? हाँ टाणे तो इच्छा अच्छे ना, रहा अच्छे ना पूरी अच्छे से लगे संजय वर्तमान अपेक्षा आसंता काली किभली भावरे रथ टाणीबे समस्ते सेठारे भक्तों गहली भी रही। किंतु जदि आम देखिबा संजय लक्ष लक्ष श्रद्धालु समागम हेबे एथरो घोष यात्रा रे, किंतु जो संभाव्य कोरोना संक्रमण को दृष्टि रखी जन सचेतनता को गुरुत्व दिया जाइछि एवं मास्क पिंधिबा पई निर्देश दिया जाइछि और 10 लाख मास्क मध्य बंटन करा जिवार जहां सूचना रहिछि। ए दिग प्रति प्रशासन केते सजग? हाँ निश्चित भाव आप जानते जे धीरे धीरे कोरोनार स्थिति धीरे धीरे बढ़िवार लगी, कोरोनार स्थिति वृद्धि को नजर रखिक राज्य सरकार पक्षर स्वतंत्र भाव गाइडलाइन जारी कर रथजात्रा जो भक्त मैंने सामिल है प्राय 10 लाख भक्तों पर मास्क बंटन करने राज्य सरकार निष्पत्ति नहीं किसी मास्क वर्तमान जिला प्रशासन पाखे पहुँची सारी आउ किसी मास्क राज्य सरकार पक्षर आसो आसंता काली जब रथयात्रा पूर्वर सब जिला प्रशासन पक्षर जो माने कि वॉलंटियर माने अच्छा से माने मास्क बंटन करिवे। आउ गोटे कथा जदि आम कहीपर ए जो उन्नयन कमिशनर जो परामर्श दे राज्य सरकार जो निवेदन रही भक्त मान प्रति कहवा कथा हूँ जहाँ को ज्वर होंडा होश हो तो यह लक्षण जो भक्तों देखा जाने घर बसतु घर बसिकी रथजात्रा टीवी रे देखंतु एवं से रथजात्रा सामिल न होंतु यह निवेदन राज्य सरकार पक्षर कर आम कहीपर जे भक्त मान उद्देश्य से स्पष्ट भाव में परामर्श दे भक्त मैंने मुहर में मास्क पिंधतु और हाथ में सानिटाइजर व्यवहार करूँ एभली परामर्श दे राज्य सरकार। तेणु निश्चित भाव में कहीपर जे राज्य सरकार जदि प्रकृत कोरोना नियंत्रण पर रथयात्रा ये प्रिकसन नियंति भक्त मैंने प्रकृत राज्य सरकार कथा मानिकी से मुहर मास्क पिंधा और हाथ में सानिटाइजर व्यवहार करती निश्चित भाव में कोरोना पर जो गाइडलाइन रही गाइडलाइन सठिक भाव में पालन हो पार एवं कोरोना संक्रमण दूरे जाई तेणु निश्चित भाव संजय तो थिला मास्क बंटन को लेकिन किभली प्रस्तुति रही जनाउंट किंतु जो सुरक्षा दृष्टि देखा सुरक्षा व्यवस्था किपर ग्रहण कर घोष यात्रा को हाँ निश्चित भाव में आम कहीपर जे सुरक्षा व्यवस्था को संपूर्ण भाव में बढ़ई दि जाइए आपड़ जानते जे जेहेतु गत काली नवजौवन दर्शन एवं नेत्रोत्सव आज रही उभा यात्रा यही दुई दिन एवं आसंता काली रही गुंडीचा यात्रा यही तीन जो पर्व रही तेणु एथिपाई वर्तमान उभा यात्रा एवं नवजौवन दर्शन पर 40 प्लाटून फोर्स मुतयन कर किंतु आसंता काली से गुंडीचा यात्रा रे प्राय 180 प्लाटून फोर्स मुतयन हेबे एवं आम कहीपर 500 रु ऊर्ध पुलिस अधिकारी माने नियोजित हेबे एवं बहु होमगार्ड एवं अनेक
ପୋଲିସ ପର୍ସନାଲ ମଧ୍ୟ ସାମିଲ ହୋଇଛନ୍ତି, କିଭଳି ଭାବରେ ରଥଯାତ୍ରା ଶୃଙ୍ଖଳିତ ଭାବରେ ହୋଇପାରିବ, ରଥ ଟଣା ମଧ୍ୟ ଶୃଙ୍ଖଳିତ ଭାବରେ ହୋଇପାରିବ ଏବଂ ରଥ ଟଣା ସମୟରେ କୌଣସି ସମସ୍ୟା ଯେଭଳି ନ ଆସିବ ତାପରେ ବିଶେଷ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦିଆଯିବ। ଏବଂ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ରଥକୁ ଦୁଇଟି କଡ଼ନରେ ତାକୁ ସୁରକ୍ଷା ଦିଆଯାଇଯିବ, ଗୋଟେ ଇନର କଡ଼ନ ଗୋଟେ ଆଉଟର କଡ଼ନ, ତେଣୁ ଇନର କଡ଼ନ ଏବଂ ଆଉଟର କଡ଼ନରେ SOG ଯବାନମାନେ ରହିବେ। ତେଣୁ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ପୋଲିସ ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ ବ୍ୟାପକ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଗ୍ରହଣ କରାଯାଉଛି। ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ରାତି ପାହିଲେ ରଥଯାତ୍ରା ଥିବାରୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଲୋକାରଣ୍ୟ ହେଲାଣି ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ପୁରୀ। ତେବେ ଅନ୍ୟପଟେ ଆମେ ଦେଖିବା ଯଦି କିଛି ନୂଆ ଟ୍ରେନ ମଧ୍ୟ ରଥଯାତ୍ରାକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ନୂଆ ଟ୍ରେନ ଚଳାଚଳ କରାଯାଉଛି, ବସ୍ ସେବା ମଧ୍ୟ ରହିଛି, ଏ ସମ୍ପର୍କରେ କ'ଣ ରହିଛି ଅଧିକ ସୂଚନା ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ? ହଁ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ଯେତିକି ଟ୍ରେନ ବର୍ତ୍ତମାନ ଚଳାଚଳ କରୁଥିଲା, ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ତ ଅନେକ ଟ୍ରେନ ତ ପୂର୍ବରୁ ବନ୍ଦ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯିଏକି ରେଲୱେ ମନ୍ତ୍ରୀ ଅଶ୍ୱିନୀ ବୈଷ୍ଣବଙ୍କ ଯାହା ଆସି ପ୍ରକାଶ କରିଥିଲେ ଯେ ପ୍ରାୟ 205 ନୂଆ ଟ୍ରେନ ଚଳାଚଳ କରିବ, ଖାସ କରି ରଥଯାତ୍ରା ପାଇଁ, କାରଣ ଲକ୍ଷାଧିକ ଭକ୍ତଙ୍କର ଆଗମନକୁ ନେଇକରି ରେଳ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଭାବରେ ପଦକ୍ଷେପ ନିଆଯାଇଛି। ପ୍ରାୟ 205 ଟ୍ରେନ ଚଳାଚଳ କରିବ ଏବଂ ଅନେକ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେଉଁ ଆମର ଷ୍ଟେସନ ସାମ୍ନାରେ ଯେଉଁ ପାର୍କିଂ ବ୍ୟବସ୍ଥା ରହିଛି, ସେ ପାର୍କିଂ ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ପ୍ରତୀକ୍ଷାଳୟ ଭାବରେ, ଅସ୍ଥାୟୀ ପ୍ରତୀକ୍ଷାଳୟ ଭାବରେ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି, ଟୋଟାଲ ଉପରକୁ କଭର କରାଯାଇଛି, ଯେଉଁଟାକି ଜାପାନୀ ଟେଣ୍ଟ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି, ତାକୁ ମରାଯାଇଛି, ଯାହାଫଳରେ କି ହଜାର ହଜାର ଭକ୍ତ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁ ମଧ୍ୟ ସେ ଭିତରେ ଆଶ୍ରୟ ନେଇପାରିବେ। ଏବଂ ସବୁ ଜାଗାରେ TV ଲାଗିଛି ଏବଂ TV ସେ ରଥଯାତ୍ରା ସମ୍ପର୍କିତ ସୂଚନା ମଧ୍ୟ ପାଇପାରିବେ। ଏବଂ ଟିକେଟ କାଟିବା ପାଇଁ, ରେଲ ଟିକେଟ କାଟିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ମୋବାଇଲ ସାହାଯ୍ୟରେ ଯେକୌଣସି ଜାଗାରେ ରହିଲେ ବି ସେମାନେ ଟିକେଟ କାଟିପାରିବେ, ଏ ସୁବିଧା ମଧ୍ୟ ରେଲୱେ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ପକ୍ଷରୁ ଯୋଗାଇ ଦିଆଯାଇଛି। ତେଣୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପଦକ୍ଷେପ ଗ୍ରହଣ କରାଯାଇଛି, ଭକ୍ତମାନେ କିଭଳି ଶୃଙ୍ଖଳାର ସହିତ ଆସିପାରିବେ ଏବଂ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିପାରିବେ, ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ରଥ ଟାଣିପାରିବେ, ରଥରେ ସାମିଲ ହୋଇପାରିବେ ଏବଂ ଶୃଙ୍ଖଳାର ସହିତ ସେମାନେ ପୁଣି ଯାଇପାରିବେ। ରଥଯାତ୍ରା ପାଇଁ ରଥ ପଥ ପ୍ରସ୍ତୁତ କେବଳ ଚତୁର୍ଦ୍ଧା ମୂର୍ତ୍ତିଙ୍କ ବିଜେକୁ ଅପେକ୍ଷା। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସଞ୍ଜୟ ଆପଣଙ୍କର ସମସ୍ତ ସୂଚନା ଏବଂ ଆଲୋଚନା ପାଇଁ। ଦିନକ ପରେ ଶ୍ରୀଗୁଣ୍ଡିଚା ଯାତ୍ରା, ଏଥିପାଇଁ ଗଜପତି